देखिए कफ इज़ अ सिम्टम, इट इज़ नॉट अ डिजीज़, इट इज़ अ सिम्टम विच इज़ टेलिंग कि समथिंग इज़ रॉन्ग विद यू। तो हमें उसको सप्रेस नहीं करना है, कफ सिरप उसको सप्रेस कर देगा। कफ सिरप जो सिम्टम है वो ही नहीं आने देगा, तो पता ही नहीं चलेगा क्या है। 2 साल तक तो बच्चे को कुछ भी नहीं देना है, कोई कफ मेडिकेशन नहीं देना है। 2 से 5 साल के बीच में भी अवॉइड करिए जितना अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन इफ़ इट इज़ अनबियरेबल तो फिर आपका डॉक्टर आपको जो एडवाइस करेगा उसको फॉलो करना है। अनब्रांडेड सिरप से जो ब्रांड्स आपने नहीं सुने हैं, लोकल ब्रांड्स, ये सब आपको अवॉइड करने हैं।